कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, जहाँ भी होंगे वहाँ मस्त होंगे और अपने अपने काम में तो बिल्कुल व्यस्त होंगे। जैसे मैं व्यस्त हूँ, आप सभी के लिए लॉन्ग वीडियो बना रही हूँ, वो भी छठ पूजा का ये गाना है। आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जय छठी मैया जरूर लिखिएगा। आई बबीता कुमारी ब्लॉग चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा प्लीज़। ये गाना है रेनू सिंगर जी का और रेनू दीदी का, बहुत अच्छा है तो हम गा रहे हैं। आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। बरती पर होखी न सहैयानु हे छठी माईनु हे, बरती पर होखी न सहायनु हे छठी माईनु हे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब सहलो न जाए नुहे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब रहलो न जाए नुहे। एकेता में बानी छठी माई उपवास है, दूसरे में सूरज देव के घेरले बा कुहास है, दूसरे में सूरज देव के घेरले बा कुहास है। अरख के बेरा भैले जाता रउआ कुछो न बुझाता नुहे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब सहलो न जाए नुहे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब सहलो न जाए नुहे। गंगा जी के ठारे हवे पनिया मोर का पता बदनिया नुहे। गंगा जी के ठारे हवे पनिया मोर का पता बदनिया नुहे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब सहलो न जाए नुहे। ए छठी माई 3 दिन के भूख लपरबिया अब रहलो न जाए नुहे। रेनू राइटर के पूरा करा मंगनावा, शोभा बबीता रउर गावेला भजनावा। रेनू राइटर के पूरा करा मंगनावा, शोभा बबीता रउर गावेला भजनावा। शोभा बबीता रउर गावेला भजनावा। तो दोस्तों ये छठी माई के गाना है, अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट करके शेयर जरूर कीजिएगा प्लीज़ मेरे भाई बहन।